सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ऑफ नेचर। नंबर 1, वोटो नाम का यह पक्षी दिखने में एकदम पेड़ की तरह होता है और पेड़ होने का ही दिखावा करता है ताकि शिकारी जानवरों से बचा जा सके। नंबर 2, गोल्डन फिशर नाम का यह पक्षी दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी होता है। नंबर 3, क्या आपको पता है कि आउल जो होते हैं उनके ग्रुप को पार्लियामेंट कहा जाता है। नंबर 4, एक स्कॉर्पियन 6 दिन तक अपनी सांसें रोक सकता है और 1 साल तक बिना खाना खाए रह सकता है। नंबर 5, वूम स्लैंग नाम के इस सांप के काटे जाने पर आपके शरीर के हर छेद से ब्लड निकलने लगता है। नंबर 6, आर्माड्रिलो एक ऐसा जीव है जिसकी स्किन बुलेट प्रूफ होती है।